सबको नजर आ रही है क्या? जल्दी से बाइक स्टार्ट करो प्लीज। हेलो, तुम्हें कह रही हूँ, टाइम नहीं है, जल्दी करो। ये क्या है यार, मुझे भी समझ में नहीं आया। चलो। केले के पेड़ पर भी नारियल उग सकता है यार। लगता है लड़की को मुझसे पहली नजर में प्यार हो गया, वरना इतनी जल्दी भगाकर शादी। रास्ते में मेरी माँ को भी लेकर चलते हैं, उन्हें मेरी शादी देखने की बहुत इच्छा है। What are you talking? जल्दी आम के खेत में चलो, वहाँ किसी को नाजा ने काट लिया है। It's an emergency। वो क्या होता है? अरे किसी को सांप ने काट लिया है, ट्रीटमेंट देना है। तो इसीलिए तुम मेरी बाइक पर बैठी हो? Go fast। अब्राकडाब्रा, हे मेरे विधाता, मौत का साया, सांप का जहर सब उतर जाए। हे भगवान, इसे सांप ने काट लिया, अब क्या होगा? कौन हो तुम? डॉक्टर हूँ, इसे अर्जेंटली फर्स्ट एड देना होगा। पानी पर बबूला, उजाले का दीप, ओम बीम फट। मेरी एक हेल्प करोगे प्लीज? हाँ? कल तुमने बस में किसी को पीटा था ना? हाँ? वैसे ही इसे भी मारकर यहाँ से भगा दो ना। तुमने जो मंत्र पढ़े थे ना, उससे ज्यादा इस लड़की का जादू मुझ पे चल गया है। घर जाके खुद पे मंत्र पढ़ लो, बिल्कुल ठीक हो जाओगे। अनजान गांव में अनजान आदमी की जान बचाने के लिए तुम इतना घबरा गई थी? हेल्प करने के लिए जान पहचान की जरूरत नहीं होती। जरा एक मिनट। हाँ, कल सुबह तिरुपति की एक बस है। ये तो मुझे क्यों बता रहा है? तूने कहा था ना मुझे कोई लड़की देखेगी तो मुंडन करवाएगी। ये कोई लड़की नहीं है, स्वर्ग से उतरी अप्सरा है। टिकट के पैसे दूं या उसका इंतजाम कर लेगी? बेचारी बहुत दिनों से पीछे पड़ी थी, कह रही थी कि प्यार नहीं किया तो आत्महत्या कर लेगी। मैंने कहा आत्महत्या करेगी तो माँ बाप का क्या होगा, वही समझा कर आ रहा हूँ। ओह ग्रेट। चले? अच्छा, इस गांव में कृष्णा कौन है? सुना है सबके पीछे पड़कर प्रपोज करता है। मेरे दादाजी ने कहा है उससे बचकर रहना। इस दुनिया को हीरे और कांच के बीच का फर्क कहाँ पता है? वो वैसा लड़का नहीं है। हे स्टॉप स्टॉप स्टॉप, मेरा घर आ गया। यहाँ क्यों रोक दिया? ये है तुम्हारा घर? हाँ। ओह बाय द वे, आई एम रिया। तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम ओके, बाद में मिलते हैं। बाय। बाय। तू कहाँ से आ रही है बेटी? बस ऐसे ही घूमने गई थी दादाजी। दादाजी? क्या हो रहा है कृष्णा? कृष्णा? बगुले भगाने के बजाय यहाँ क्या कर रहा है? वहीं करने जा रहा था, गाड़ी रुक गई। ठीक है, अभी चल निकल। ये तो सरपंच की पोती निकली। सीनू तेरी तो। यार क्या कर रहा है? मैं तेरा दोस्त, दुश्मन थोड़ी ना जो पानी में डुबो के मार रहा है यार। तो उस दिन पंखे और मिक्सर ग्राइंडर पर देते हैं, वैसी गारंटी देते हुए क्यों घूम रहा था? तेरा तो कलर उतारूंगा। उस खूसट की पोती हो सकती है, मुझे इस बात का सपना थोड़ी ना आएगा यार, छोड़ दे मुझे। पट्टा, तेरी बात मानकर मैंने उसकी कॉलर पकड़ ली। अब मैं उस बुढ़े को ठंडा कैसे करूं? ये क्या है? डब्बे से ज्यादा तो मेरे दिल की आवाज आ रही है। वो देखो, वो रहा। तो ये बात है। अरे पंछियों, आज आपकी आजादी का दिन है। यूजुअली तुम लोगों को मारते हो ना, तो फिर आज डब्बा क्यों? इसका काम तो यही है ना। वो मैं पंछियों को म्यूजिक सुनाता हूँ। ए, तू जा, हाथ आने के चने खरीद लेना। चने? चल हट।
₹20 का रिचार्ज है, पर कितना भाव खाता है? आप यहाँ कैसे? ओह, एक अर्जेंट फोन करना था। घर पर सिग्नल नहीं है, यहाँ मिलेगा, इसीलिए दादाजी ने यहाँ भेज दिया। यहाँ से आगे मैं लेकर जाता हूँ, चलो। वैसे तुम्हारा गांव कौन सा है? हैदराबाद। हॉलीडेज में दादाजी से यहाँ मिलने आई हूँ। अरे तुम्हारे दादाजी और मैं बहुत अच्छे दोस्त हैं। बच्चों को जन्म देना बहुत आसान होता है सावित्री बहन, पर उन्हें अच्छी परवरिश कौन देगा? पड़ोसी। ए बुढ़े, मुझे जो सुनाना है सुना ले। मेरी माँ को कुछ भी कहा ना तो बहुत सटकेला इंसान हूं। इतना मारूंगा कि भूल जाएगा कि तू सरपंच है, समझा? जानती हूँ, कॉलर भी पकड़ा था ना। ये लो, खा लो। हे, टैमरिंड एज इंडिका। मैं जानता हूँ लड़कियां सोचती कुछ है, कहती कुछ है, पर तुम्हारी बातें समझ में नहीं आती। एक्चुअली मेडिसिन सीट के लिए 4 साल पढ़ाई की है, इसलिए सारी चीजों को उसके साइंटिफिक नाम से बुलाने की आदत हो गई है। हैं? यहाँ कोई मेला लगा हुआ है क्या? अगर डॉक्टर की भाषा में कहूँ तो हमारे गांव का सिग्नल बुखार के मारे कमजोर रहता है। यहाँ फुल सिग्नल मिलता है। पेड़ ही हमारा टावर है। यहाँ से अमेरिका के सरपंच से भी बात कर सकते हैं। ए कृष्णा, तुम्हारे चाचा से बात करनी है, जरा नंबर मिला दो ना। चाचा से बहुत प्यार है आपके हाँ, चाची। कैसा प्यार? शहर जा रहा हूँ कहकर 3 दिन पहले निकले थे, पता नहीं कहाँ जाकर टल्ली पड़ा होगा, गधा कहीं का। लो बात करो। हेलो ऐसे बात क्यों कर रही हैं? पत्नियां पतियों से ऐसी बात करती हैं। ये तो प्यार है। तुम्हें किसी से बात करनी थी ना? हाँ तो करो, यहाँ बैठ जाओ, सिग्नल अच्छा मिलेगा। थैंक्स। हाँ कर लो कर लो। और बता यार कैसा है? पंक्चर बनाने के बजाय यहाँ क्या कर रहा है? वो क्या है, मेरी वाली ब्यूटी टिप्स पूछ रही थी, उसे वही बता रहा था। वैसे तू यहाँ कैसे? तू अगर 1 लाख रुपए भी रख देगा तो भी मैं दोबारा नहीं लिखूंगा, याद रखना। अबे क्या हुआ, इतना क्यों भड़क रहा है? यही बालाजी रिचार्ज वाला यार, पैसों के लिए आया था तो बोल रहा है कि स्पेलिंग मिस्टेक है, बोल के 60 रुपए हाथ में रख दिया। इसमें एक भी मिस्टेक है क्या? देख। मुझे तो नहीं दिखाई दे रहा। हाँ। हेलो, तुम्हारे दोस्त हैं? हाँ, ये मनी है। हाय। हाय। ये कालिया सीनू। हाय। ये पूछ रहे थे इनकी नई बहन का नाम क्या है, वही बता रहा था। रिया। हाथ क्या मिला लिया, बहन ही बना दिया इसने। कृष्णा, एक्चुअली मैं इस गांव में किसी को नहीं जानती हूँ। गांव देखना है? हाँ, तुम मेरा नंबर ले लो। हेलो हेलो, बोलो। 90-232-58582। हाथ ऐसे कांप क्यों रहे हैं तुम्हारे? कुछ नहीं, इसके पीने का वक्त हो गया इसीलिए। मैं फोन में पहली बार लड़की का नंबर सेव कर रहा हूँ ना, इसीलिए। ओके, एनीवे कल मिलते हैं। बाय बाय बाय। मनी रिया कैसे लिखते हैं? ROYYA, रिया। हाँ। अरे यार, हैं? ऐसा लग रहा है कि नंबर प्लेट लिखने वाले को होर्डिंग मिला हो। तेरी तो किस्मत खुल गई, पार्टी तो होनी ही चाहिए। हाँ यार, पार्टी तो बनती है ना। पगले पार्टी इतनी धीरे से मांगते हैं क्या? पूरे गांव में जश्न की आवाज गूंजनी चाहिए। स्टार्ट म्यूजिक। डॉक्टर साहब, हे डॉक्टर साहब। कृष्णा, क्या हुआ? आधी रात को ऐसे क्यों चिल्ला रहे हो? क्या बात है? अब जल्दी से सरपंच जी के घर चलिए, उनकी पोती जख्मी हो गई है, वो बेहोश पड़ी है। चलिए ना। पहले क्या हुआ मुझे ठीक से बताओ तो। कहाँ चली गई? ऐसे डराती क्यों हो तुम? यहाँ क्यों आए हो? मैंने सोचा कल की तरह कोई चोर वोर आ जाएगा तो वही देखने आया था। आया है ना? कहाँ? मैं जानती हूँ, कल तुम्हारे फ्रेंड के साथ तुम भी आए थे। कृष्णा, हाँ? मुझे बाहर लेकर चलो ना। इतने अंधेरे में? हाँ,
गांव की असली सुंदरता अंधेरे में ही दिखाई देती है, ऐसा एक फेमस राइटर ने लिखा था। वो हमारे गांव के कुत्तों को नहीं जानता होगा, मिलकर काट लेंगे। प्लीज कृष्णा। अच्छा ठीक है, पर दीवार कूदनी पड़ेगी, तुम कर पाओगी ना? मैं आती हूँ, रुको। ठीक है, धीरे धीरे आ जाओ, आराम से आराम से। रुको ना। हाँ, मेरा हाथ पकड़ लो। आ जाओ आ जाओ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, नीचे आओ मेरे कंधों पर। अरे रिया, रिया, डॉक्टर साहब आप तो चलिए। अंदर बच्चा घूम गया है, कावेरी की हालत बहुत ज्यादा खराब है। ऐसी हालत में उसे छोड़ के फिर तो रुकना जरूरी है। चोट कितनी गहरी और कहाँ लगी है ये बता दो, मैं दवाई दे देता हूँ। कैसे बताऊं मैं आपको? इसके लिए दवाई दीजिए। ये क्या हुआ कृष्णा? सिर पर चोट कैसे लगी? तुम्हारे लिए डॉक्टर के पास गया था, वो नहीं आ पाए। उन्होंने पूछा चोट कितनी गहरी है, तो मैंने दिखा दिया। Are you mad? कितना खून बह रहा है पता है? अरे तुम टेंशन मत लो, ये तो मेरे साथ रोज होते रहता है। मुझे डर लगा कि कहीं तुम्हें कुछ ना हो जाए। इतना डर किस लिए? कोई बात नहीं। रिया, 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 रिया। Hi, how are you? बातें कर रहे हो? कितना Yeah, it's been many days. तक नहीं दिया। कृष्णा आया है, मैं बाद में कॉल करती हूँ। तुम बात करोगे? संदीप मेरा क्लासमेट है, तुमसे बात करना चाहता है। हेलो। हाय कृष्णा, हाउ आर यू? तुम्हारे बारे में रिया ने सब कुछ बताया है। सुना है गांव में सबको प्रपोज करते हो, तो रिया को क्यों नहीं किया? ओह, तो तुम जानते हो कि मैं और रिया एक दूसरे को प्यार करते हैं। ए, हमारी शादी में जरूर आना। हाँ, ओके? फोन रिया को दो। बाय। क्या कहा उसे? सॉरी कृष्णा। नहीं, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। मैंने ही बिना सोचे प्यार करने की गलती कर दी। मैं भी पागल हूँ, तुम मुझे क्यों पसंद करोगी? आखिर मेरे पास है ही क्या? मैं तो मामूली आदमी हूँ ना। मेरी बात तो सुनो कृष्णा। अब सुनने के लिए क्या बचा? कई बार लोगों ने मुझसे कहा है कि एक कौवा कुछ भी कर ले, कोयल नहीं बन सकता। कहाँ गांव में डब्बा पीटने वाला मैं, और कहाँ तुम शहर की डॉक्टर। क्यों पागलों जैसी बात कर रहे हो तुम? संदीप तो बस ऐसे ही। किस्मत में लिखा होना चाहिए, सब बेकार है। क्या बक रहे हो तुम? अगर एक और शब्द बोलो ना तो थप्पड़ लगा दूंगी, बेवकूफ कहेंगे। तुमने मुझे डांटा? नहीं, बात कर रही हूँ। तुम्ही ने कहा था ना कि इस गांव की औरतें अपने पतियों से ऐसी बात करती हैं। मतलब